सुबह उठते ही भूलकर भी ना देखे ये 3 चीज। भगवान श्री कृष्ण कहते हैं सुबह उठते ही इन 3 चीजों के देखने से मनुष्य को धन की हानि हो सकती है, करना पड़ सकता है जीवन भर गरीबी का सामना। चलिए जानते हैं। इससे पहले है माँ लक्ष्मी जो भी कोई आपके चरणों में लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करके कमेंट में जय माँ लक्ष्मी लिखे, उसके घर सुख, समृद्धि और वैभव की कमी ना होने देना। कहते हैं कि अगर सुबह उठते ही माता पिता के दर्शन करके उनके चरणों को स्पर्श करने से सभी कष्टों से मुक्ति मिल जाती है। नंबर 1, कुछ माताएं बहनें रात को रसोई घर में झूठे बर्तनों को छोड़ देती हैं। ऐसे में सुबह उठते ही उनको देखना पड़ता है। इससे आपका पूरा दिन खराब हो सकते हैं, जिससे आप कहीं ना कहीं कुछ लॉस कर सकते हो। नंबर 2, सुबह उठते ही आईना देखने से अहंकार पैदा होता है, जिससे आपके बनते काम बिगड़ सकते हैं। बंद घड़ी को देखने से अनहोनी के संकेत मिलते हैं।